सो दोस्तों आ चुका है हमारे पास गेमिंग कीबोर्ड, जो कि ये है HP मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड GK320। और ये एक RGB कीबोर्ड है और एक गेमिंग कीबोर्ड है जो कि HP की साइड से हमें देखने को मिल जाता है। सो आज की इस वीडियो के अंदर हम करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग और देखेंगे कि बॉक्स कंटेंट में क्या चीज़ें देखने को मिल जाती है, साथ ही साथ इसकी प्राइस क्या है और क्या ये वर्थ इट है या फिर नहीं। सभी चीज़ों के बारे में डिटेल से बात करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। सो हम सबसे पहले इसकी बात कर लेते हैं बॉक्स कंटेंट की। तो यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हो तो यहाँ पर लिखा है मैकेनिकल कीबोर्ड और 50 मिलियन की लाइफ, यानी कि 50 बार आप इसको 50 मिलियन टाइम इसको प्रेस कर सकते हो। हाइट एडजस्टमेंट और मैकेनिकल स्विच, यानी कि इसकी जो स्विच है वो आप चेंज वगैरह भी कर सकते हो। ऐसा नहीं कि अगर एक की खराब होगी तो आप पूरी रिप्लेसमेंट करें, ऐसा कुछ नहीं है। सो इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग। और अगर हम बात करें इसके बैक साइड की, तो यहाँ पर इसकी थोड़ी बहुत जो डिटेल है वो दे रखे हैं और बाकी यहाँ पर आपको जो है ये देखने को मिल जाता है, जो कि है इसका नाम है। और यहाँ पे इसके कुछ स्पेसिफिकेशन बता रखे हैं, USB वायर्ड 104 की वगैरह, ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। सो इसको हम करते हैं अनबॉक्स और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर क्या क्या चीज़ें देखने को मिल जाती है। सो यहाँ से सबसे पहले इसके रैप को हटा देते हैं और ये इस टाइप का बॉक्स है ये। और इसके बॉक्स के अंदर में देखने को मिल जाता है सबसे पहले हमारा कीबोर्ड। तो हम कीबोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं। इस कीबोर्ड को हम बाहर निकालते हैं, इसको रखते हैं साइड में 1 मिनट के लिए। और इसके अंदर ये हमें की रिमूव के लिए देखने को मिल जाता है। जैसे की अगर निकालना हो, मैं भी आपको दिखाऊंगा कैसे निकालते हैं इसे। तो ये देखने को मिल जाता है इसका एक टूल। यहाँ पर आपको कुछ पेपर वर्क देखने को मिल जाते हैं, यूज़र मैनुअल, गाइड वगैरह, वारंटी, प्रोडक्ट की ये सब ये है, और प्रोडक्ट नोटिस वगैरह ये सारी चीज़ देखने को मिल जाती है। और ये सारी चीज़ें इसके डॉक्यूमेंट, कागज़ वगैरह देखने को मिल जाते हैं। अगर आप लोग चाहते हो इसको यूज़ करना तो आप पढ़ लिख के इंस्ट्रक्शन वगैरह फॉलो करके कर सकते हो। बाकी बॉक्स के अंदर कुछ नहीं मिलता खाली, तो इसको हम रखते हैं इसके अंदर और इस बॉक्स को करते हैं साइड में। और अब आते हैं अपने कीबोर्ड के ऊपर। सो इसको भी मैं साइड में रख देता हूँ यहाँ पर। और कीबोर्ड कुछ इस पैकिंग में आता है, आपको देखने को मिल रहा है। और ये यहाँ से हम रिमूव कर देते हैं और ये है इसका कीबोर्ड। अगर मैं बात करूँ इसके बिल्ड क्वालिटी की, तो बिल्ड क्वालिटी इसकी प्लास्टिक है, बट ऐसा नहीं कि एकदम चीप प्लास्टिक हो, थोड़ा प्रीमियम टाइप का प्लास्टिक है। और की वगैरह भी इसकी काफ़ी ऊपर है। अगर मैं बात करूँ इसके बैक साइड की, तो यहाँ पर आप इसको हाइट को एडजस्टमेंट कर सकते हो। तो ये चीज़ देखने को मिल जाता है, जो कि सभी नॉर्मली कीबोर्ड के अंदर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर लिखा है HP मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड GK320, प्रोडक्ट नेम ये है इसका। और रेटेड करंट इसमें आपको 250 mm, ये छोटी मोटी डिटेल है जो कि देख सकते हो। एंड दिस इज़ मेड इन चाइना। तो ये चीज़ मतलब तो अलग ही चीज़ है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। बात करूँ अगर मैं इसके केबल की, तो इसकी जो केबल है, इनको वैसे इस प्राइस रेंज पे ब्रेडेड केबल देनी चाहिए थी, क्योंकि मैंने इससे पहले भी अनबॉक्स किया था एक जेब्रोनिक्स का, वो जो कि इससे कम प्राइस पे था। तो उसका जो है केबल जो ये थी वो ब्रेडेड केबल थी, बट इसकी ब्रेडेड नहीं, बट इसकी जो केबल की क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर आपको एक इस टाइप की केबल देखने को मिल जाती है। ये है USB HP, जिस पे आपको ब्रांडिंग यहाँ पे देखने को मिल जाती है। काफ़ी अच्छा है। और अगर कीबोर्ड की बात कर लें, तो कीबोर्ड पे भी यहाँ पे आपको ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। अब देखो, मैं इसका आपको की साउंड सुना के दिखाता हूँ कि कैसा, जब आप क्लिक करते हो तो कितना प्रीमियम सा फील होता है। देखो, जितनी भी की आप प्रेस करोगे सभी के अंदर आपको अलग अलग सा थोड़ा साउंड सुनाई देता है। देखो, जितने भी की हैं सब में अलग अलग साउंड सुनाई देता है आपको। और यहाँ पर आपको इसके कुछ इंडिकेट लाइट्स वगैरह देखने को मिल जाती हैं। अगर मैं इसको आपको एक बार चला के दिखाऊं, 1 मिनट रुकना, मैं आपको इसको चला के दिखाता हूँ। तो मैं इसको यहाँ से पहले इसकी लीड को थोड़ा ओपन कर लेता हूँ और लाइट बंद करके दिखाना पड़ेगा, तब ज़्यादा अच्छे से आएगा। लेकिन मैं आपको ऐसे भी दिखा देता हूँ, ऐसे भी आ जाएगा इसके अंदर। यहाँ पे मैं इसको करता हूँ एडजस्ट, और यहाँ पे मैंने इसकी वायर जो है इसके अंदर लगा दी। और अब देखिए इसके स्टार्ट होने का, तो ये कुछ इस टाइप से स्टार्ट होता है। अब यहाँ पे थोड़ी सी लाइट होगी, फिर पूरे में।
सो इस टाइप से इसकी लाइट जलती है। और इसकी जो की है बैकलिट कीबोर्ड के साथ आता है ये, तो जिसका मतलब है कि अगर आपके घर में लाइट वगैरह बंद हो चुकी है, पूरा डार्क अंधेरा हो चुका है, फिर भी जो इसकी की है आपको ईजिली विजिबल दिखाई देगी। तो ये कोई इशू नहीं, आप अंधेरे में भी काम कर सकते हो। और अगर मैं बात करूँ इसके कीबोर्ड की वेट की, तो वेट भी इसका अच्छा खासा है और एक प्रीमियम की के साथ देखने को मिल जाता है। मैं इसकी कह सकता हूँ इसको प्रीमियम कीबोर्ड। अब देखो, अगर मैं सबसे पहले बात करूं इसके प्राइस की कि क्या प्राइस देखने को मिल जाती है, तो इसकी जो प्राइस है वो कोई फिक्स प्राइस नहीं है। इसकी प्राइस थोड़ी बहुत अप एंड डाउन होती रहती है, जो कि आप 1500 से 1600 रुपये के अंदर या उससे भी नीचे जो है बाय कर सकते हो, डिपेंड ऑन कि कब सेल वगैरह चलती है या कब इसका जो है ऑफर वगैरह आता है। बट अगर अभी आप फिलहाल में देखते हो तो आपको 15 से 1600 में मिल जाता है ऑनलाइन अमेजोन वगैरह पे। बट मैं कहूँगा कि अगर आप इसको ऑफलाइन भी ट्राई करते हो तो ऑफलाइन हो सकता है कि आपको 100-150 रुपये कम भी मिल सकता है। जो अभी ऑनलाइन प्राइस है उससे 100-150 रुपये कम भी मिल सकता है। अपने लोकल मार्केट में देख लेना। सो अगर आप वहाँ से इसको बाय करना चाहते हो तो वहाँ भी जाके बाय कर सकते हो, और अगर आपको सेम ही प्राइस दोनों जगह मिल रहा है तो आप ऑनलाइन भी जाके बाय कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं इसको एक बार निकाल के आपको इसके बारे में बता देता हूँ। तो ये होता है इसका की रिमूविंग का। तो अगर आप इसको कोई सी भी की निकालना चाहते हो इसमें, तो सिंपल आपको इसमें कुछ नहीं करना। यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, इसको यूँ करना है, यहाँ से ऐसे, और यूँ करोगे और ये इसमें ऐसे फंस जाएगा, और उसके बाद आप की यूँ करके निकाल सकते हो इसकी। और इसमें देखो ये ब्लू है, इसकी जो की के है स्विच जो है ब्लू कलर की है। तो अभी देखो उतनी वैसी आवाज़ नहीं आई, बट अभी अगर मैं इसको जब लगा दूंगा तो मैं अभी आपको लगा के भी दिखाता हूँ। सो इसको हम यहाँ से कर देंगे, ऐसे करके हटा देंगे, इसको रखते हैं साइड में। अब यह है F12 की। सो अब अगर मैं इसको दोबारा से लगाना तो सिंपल सा आपको इस पर रखना है ऐसे, और ज़्यादा कुछ भी नहीं करना, बस यूँ कर देना। ये लग चुकी है देखो। सो इस तरीके से आप इसको लगा सकते हो। सो ये थी HP गेमिंग कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएगा, क्योंकि मैंने आपको प्राइस बता दी, यूज़ वगैरह सब कुछ बता दिया। गेमिंग के लिए वर्थ इट है ये, जिस प्राइस पॉइंट पे है ये आपके लिए वर्थ इट है। अगर आप कोई अच्छा खासा गेमिंग का कीबोर्ड बाय करना चाहते हो इस प्राइस रेंज के अंदर 15 से 1600 रुपये के अंदर, तो इस कीबोर्ड को जाके आप बाय कर सकते हो। मेरी तरफ से थम्स अप है। सो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।